नमस्कार सारे भाइयों का फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने वर्चुअल गराज कार ब्रो में। आज का वीडियो हमारे उन भाइयों के लिए है जो स्कोडा स्लाविया या फिर फोक्सवैगन वर्टस में रैटलिंग इश्यूज फेस कर रहे हैं, या फिर जो लोग परचेस करना भी चाहते हैं। ये रैटलिंग इतने सारे इसके ऊपर वीडियोस बने हैं, रैटलिंग इश्यूज बहुत नॉइज़ आता है, तो लोग लेने से पहले भी थोड़ा बहुत सोच रहे हैं कि क्या सच में ये इश्यूज है या फिर इसको अननेसेसरी हाइप क्रिएट किया जा रहा है। तो आज हम बैठे हैं स्कोडा स्लाविया में और आज हम डिस्कस करेंगे इसके रैटलिंग इश्यूज़ को डिटेल में। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा उन दोस्तों के साथ जिन लोग को सिमिलर प्रॉब्लम अपने गाड़ी में भी आ रही है। तो शुरुआत करते हैं वीडियो को एक छोटे से इंट्रो के साथ। ये जो गाड़ियों का रैटलिंग इशू है, ये मल्टीपल रीज़न की वजह से आ सकता है। हर एक गाड़ी में अलग रीज़न हो सकता है। मैंने उसके ऊपर एक अलग सा कॉम्प्रिहेंसिव वीडियो भी बनाया है डोर रैटलिंग के ऊपर, उसको आप जाके देख सकते हो। आज हम बात करेंगे स्पेसिफिकली स्कोडा स्लाविया और फोक्सवैगन वर्टस के बारे में। तो सबसे पहले हमको ये जानना होगा कि ये रैटलिंग नॉइज़ आता कहाँ से है और उसके पीछे का रीज़न क्या है। तो मेरे पास मेरे क्लाइंट की गाड़ी मेरे वर्कशॉप में आई थी। गाड़ी को 1 साल के ऊपर हो चुका था। तो क्लाइंट ने परमिशन दिया कि आप गाड़ी को डैशबोर्ड ओपन करके चेक कर सकते हो, बट अनफॉर्चुनेटली वो वीडियो हम रिकॉर्ड कर नहीं पाए। क्लाइंट के पास टाइम कम था, उनको तुरंत कहीं जाना था। तो हमने उनका इशू फिक्स किया और तभी हमने डिटेल में देखा कि ये डैशबोर्ड का जो अलाइनमेंट है वो कैसे होता है और रैटलिंग का मेन रीज़न क्या है। तो चलिए मैं आपको भी बताता हूँ। ये कोई बड़ा रीज़न नहीं है, लेकिन हाँ, कुछ बेवकूफ़ियाँ स्कोडा वालों ने की है, फोक्सवैगन ने की है इस बार। उसके वजह से इतनी सारी बदनामियाँ उनके नाम के आगे जुड़ गई है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि रैटलिंग नॉइज़ आता कहाँ से है। तो ये जो रैटलिंग नॉइज़ है, ये डोर से या फिर डोर बीडिंग से या फिर ख़राब फिटिंग की वजह से नहीं आता है। दूसरी एक थियरी दी जाती है हमेशा कि ये चीप प्लास्टिक की वजह से रैटलिंग नॉइज़ आता है, तो ये वैसा भी नहीं है। तो सबसे पहले मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि रैटलिंग नॉइज़ आता क्यों है। मैं आपको सीधा डैशबोर्ड दिखाता हूँ। इस डैशबोर्ड को आप थोड़ा ध्यान से ऑब्जर्व करना, ठीक है? इसमें ये एक प्लास्टिक का कंप्लीटली अलग ग्रेड का प्लास्टिक है ये, ठीक है? एक इसका मटेरियल है, इसका थिकनेस अलग है, इसका ग्रेड अलग है और ये फ्लेक्सिबल नहीं है। ये बहुत ही रिजिड प्लास्टिक है, देख लेना इसको आप। उसके बाद यहाँ पे आप नोटिस करोगे, यहाँ पे एक अलग ही प्लास्टिक का लेयर दिया गया है जो कि बहुत ही फ्लेक्सिबल लेयर है। ये देख लीजिए, जैसे कोई इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रिप होती है, ये सिमिलर वैसे ही स्ट्रिप है। सेम उसका ग्रेड है, सेम उसका मटेरियल है और एक इलास्टिक मटेरियल है। ये बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है। इसको अगर आप निकाल के पूरा घुमाओगे तो ये पूरा गोल शेप में, गोल आकार में घूम भी जाता है। ये वो वाला मटेरियल है। उसके बाद तीसरा जो मटेरियल है, ये ग्लॉस ब्लैक वाला, ये भी एक फ्लेक्सिबल मटेरियल है। इन तीनों में कंपेयर किया जाए तो सबसे जो थिक, सबसे जो पतला प्लास्टिक है वो इस ग्लॉस ब्लैक वाले मटेरियल में है, ठीक है? ये भी बहुत फ्लेक्सिबल है। इसको अगर आप घुमाने की कोशिश करो तो ये टूट सकता है, लेकिन ये है तो फ्लेक्सिबल। तो ये एक अलग ग्रेड है, ये एक अलग ग्रेड है, ये एक अलग ग्रेड है। तीनों का कैरेक्टर कंप्लीटली अलग है और तीनों अलग अलग पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। उसके बाद नीचे आप देखोगे, ये वो प्रॉपर प्लास्टिक ग्रेड है जो गाड़ियों के डैशबोर्ड में यूज़ किया जाता है, ठीक है? अब जिनके पास स्कोडा की पुरानी गाड़ियाँ थी, जैसे कि रैपिड हो, ऑक्टाविया हो, सुपर्ब हो, लॉरा हो, फेबिया हो, येटी हो, उसमें आप नोटिस करोगे उसमें सिर्फ 2 ही प्लास्टिक के ग्रेड्स यूज़ किए गए थे, या फिर ये और ये, या फिर मोस्ट ऑफ द कार्स में 100% ये वाला ग्रेड यूज़ किया गया था, ठीक है? ये हो गया प्लास्टिक ग्रेड की बात। दूसरा जो मोस्ट ऑफ द लोग कहते हैं कि चीप प्लास्टिक की वजह से होता है, तो मैं इनको क्लियर कर देता हूँ कि यहाँ पे भले दुनिया का सबसे बेस्ट प्लास्टिक होता और उसको ऐसे अलाइन किया जाता, तो भी गाड़ी में रैटलिंग प्रॉब्लम आने ही वाली थी। तो प्लास्टिक चीप होने से या फिर प्लास्टिक अच्छा होने से रैटलिंग कम या फिर ज़्यादा नहीं होता है। ये पूरा अलाइनमेंट का खेल है और प्लास्टिक के थिकनेस का खेल है, ठीक है? अब मैं आपको बताता हूँ कि रैटलिंग नॉइस आता क्यों है। आप यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस में देखोगे, बहुत सारे यूट्यूबर्स ने लिटरली ऐसा प्रेस करके दिखाया कि ये नॉइज़ कितनी आती है। मैं भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इसको आप जब ज़ोर से दबाओगे तो यहाँ से आपको एक चरमराहट सी नॉइज़ आएगी, ठीक है? ये भी देखिए। आई डोंट नो आपको फ़ोन में नॉइज़ आ रहा है कि नहीं।
ये देखिए, जब आप उसको ज़ोर से दबाओगे जहाँ पे जॉइंट होता है वहाँ से आपको नॉइज़ आएगी, सबसे ज़्यादा यहाँ से आपको नॉइज़ आएगी। ये देखिए, तो ये वो रैटलिंग वाली खड़खड़ाहट की नॉइज़ नहीं है। तो यहाँ पे मैं आपको इशू बताता हूँ क्या हुआ है। यहाँ पे ना फिटिंग में कोई प्रॉब्लम है, ना कोई प्लास्टिक क्वालिटी का इशू है। यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम है चॉइस ऑफ मटेरियल का। ठीक है, गाड़ी को थोड़ा फंकी लुक देने के लिए दोनों भी गाड़ियों में, वर्टस और स्लाविया में, खास करके स्लाविया में ऐसे ग्रेड्स को यहाँ पे डाला है और उस जगह उसका अलाइनमेंट किया है जहाँ पे उनका होना ही नहीं चाहिए था। अभी ये जो प्लास्टिक है, इसको आप कहीं पर भी डालोगे दो प्लास्टिक के बीच में तो ये नॉइस आने ही वाला है, क्योंकि इसका कैरेक्टर ही बहुत फ्लेक्सिबल है। ये देखिए, ठीक है। दूसरा, अगर इनको डालना ही था तो कंप्लीटली इसको अंदर की तरफ फिक्स करना चाहिए था, या फिर इसको एज अ स्ट्रिप यूज़ करना चाहिए था, जैसे कि मोस्ट ऑफ द गाड़ियों में वुडन स्ट्रिप्स होती है, वैसे इसको यूज़ कर सकते थे। लेकिन इसका जो अलाइनमेंट है एकदम सीधा रखा है, ये यहाँ से भी ओपन है, नीचे से भी ओपन है, और उसके जो एंड्स है उसको यहाँ पे जॉइंट किया गया है, और जहाँ पे जॉइंट होता है वहाँ पे 3 अलग ग्रेड के प्लास्टिक कनेक्ट होता है, और एक दूसरे से घिसने की वजह से ये आपको चरमराहट की नॉइस आती है। अब ये नॉइज़ कब आती है? ड्राइविंग के समय गाड़ी से कोई नॉइज़ नहीं आती है, लेकिन आप उसको पर्पसली दबाओगे, ठीक है, या फिर आप बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ख़राब रोड पे जाओगे तो आपको स्लाइटली यहाँ से आवाज़ आएगी। तो ये इसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न था, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे भी मल्टीपल लेयर्स यूज़ किए गए हैं प्लास्टिक के। ये ग्रेड अलग है, ये ग्रेड अलग है। ये दोनों आइडियल ग्रेड्स है जो प्लास्टिक, जो गाड़ियों के डैशबोर्ड के लिए रिकमेंड किए जाता है, ठीक है। इनका अलाइनमेंट देखोगे तो पीछे से ये लेयर आता है, उसके ऊपर इसको प्लेस किया गया है, ठीक है। दोनों को अलग अलग से जॉइन नहीं किया गया, इसके ऊपर इसको प्लेस किया गया है, तो यहाँ पे कोई भी रैटलिंग नॉइज़ नहीं है। आप इसको दबा के देखिए, आपको बिल्कुल कोई इशू नहीं आएगा। अब जो लोग कहते थे कि चीप प्लास्टिक है, जो प्लास्टिक यहाँ पे है, ये वाला जो प्लास्टिक है, वही प्लास्टिक यहाँ पर भी यूज़ किया गया है, लेकिन यहाँ पे रैटलिंग का कोई नॉइज़ नहीं आता है, ठीक है। यहाँ पे ग्लॉस ब्लैक को भी यूज़ किया गया है, लेकिन इसका आप अलाइनमेंट देखोगे तो इस प्लास्टिक के ऊपर इसको प्लेस किया गया है, ठीक है। एक के ऊपर एक नहीं, इसके एक के ऊपर मीन्स ये देखिए, ये जहाँ पे अलग अलग टुकड़ों को जोड़ा है, यहाँ पे वैसा नहीं किया, ये बैकग्राउंड पे है, उसके ऊपर इसको प्लेस किया गया है, तो इसका रैटलिंग नॉइज़ आता नहीं है। अगर ये बीच में यहाँ पे होता, इस जगह पे ये प्लास्टिक अलग, ये प्लास्टिक अलग, और बीच में अगर ये प्लास्टिक होता, 3 अलग ग्रेड्स यहाँ पे आते, और ये सबसे फ्लेक्सिबल ग्रेड होता, तो यहाँ पर भी रैटलिंग नॉइज़ आती थी, लेकिन यहाँ पे कोई इशू नहीं आता है। तो क्वालिटी का इशू होता प्लास्टिक के, तो हर जगह से रैटल करता था, लेकिन रैटल ये सिर्फ डैशबोर्ड पे ही करता है। इवन आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे देखिए कितने सारे लेयर्स अलग अलग टाइप के मिक्स किए गए हैं। ये एक अलग ग्रेड है, ये एक अलग ग्रेड है, बीच में ये स्ट्रिप का ये टुकड़ा देखिए, स्ट्रिप है यहाँ पे, नीचे ग्लॉस ब्लैक वाला है। इन दोनों का कैरेक्टर ये कि बहुत फ्लेक्सिबल है, ये चरमराहट करेंगे ही करेंगे। यहाँ पे एक प्लास्टिक ज्वाइन किया गया है, उसके ऊपर फिर से ग्लॉस ब्लैक टाइप का मटेरियल है। यहाँ पे अगेन वही स्ट्रिप कैरी फॉरवर्ड होती है। तो चॉइस ऑफ मटेरियल और उसका प्लेसमेंट, उसका अलाइनमेंट सबसे बड़ा रीज़न है। यहाँ पे आप कितना भी अच्छा ग्रेड का प्लास्टिक डालते तो भी रैटलिंग नॉइस आनी थी इसके अलाइनमेंट की वजह से। जैसा ये सेटअप है वैसे इन लोग ने अगर यहाँ पे किया होता, ये स्ट्रिप निकाल ही देते, ये 2 ग्रेड रखते और उसके बीच में ग्लॉस ब्लैक का पट्टा डालते, या फिर इसको ऐसे वर्टिकल लाइन में डाल देते, या फिर वुडन भी डाल देते, तो भी इतना प्रॉब्लम नहीं आता था। अब ये हो गया इसका प्रॉब्लम। अभी सॉल्यूशन की बात करते हैं कि हमने, जो मेरे क्लाइंट थे उनकी गाड़ी में हमने क्या सॉल्यूशन डाला। अब जो मैं कहने वाला उसको ध्यान से सुनना। ये चीज़ आप घर पे खुद होके बिल्कुल मत करना। गलती से कुछ यहाँ से वहाँ हो गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे, आपकी वारंटी भी वॉइड हो सकती है और रिपेयर का भी बड़ा खर्चा आ सकता है। तो जब भी आप अगले सर्विस के लिए जाओगे ऑथोराइज सर्विस सेंटर में, आप वहाँ पे उनको सजेस्ट कर सकते हो कि ये मुझे करके दे दो, वही आपको फ्री ऑफ कॉस्ट करके दे देंगे। ज़्यादा कुछ महंगी चीज़ है नहीं। आपको करना क्या है, आपको खुद नहीं करना है, आपको सजेस्ट करना है, जो कि मैंने किया। हमने जो पार्ट्स है कंप्लीटली हमने निकाल के देखे। मेन जो कल्प्रिट है वो ये 2 पार्ट्स है, ठीक है। इनके ऊपर ही अपने को काम करना है। सेम यहाँ पे भी देखिए, ये जो ग्लॉस ब्लैक है ना, ये हो गया, और ये देखिए यहाँ पे इतना ज़्यादा इशू नहीं है, ठीक है। फिर भी कुछ लोग कहते हैं कि इधर भी अलाइनमेंट का प्रॉब्लम है, तो आप यहाँ पे भी सेम ट्रिक आप यूज़ कर सकते हो।
आपके पास 3M का एक टेप मिलता है ट्विन साइडेड, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए, ये 3M टेप है, ट्विन साइडेड है। इससे थोड़ा बड़े साइज़ का भी मिलता है, आप अपने स्ट्रिप के साइज़ के हिसाब से आप ले सकते हो, या फिर आप इसको भी ले सकते हो। ठीक है, ज़्यादा कुछ महंगा नहीं है, 100 रुपये के अंदर ही आ जाता है, 100-150 रुपये, आई डोंट नो, बट ज़्यादा महंगा नहीं है। ठीक है, एक टेप सफिशेंट है। इसको आपको करना क्या है, इसको मैं रख देता हूँ। ये जब भी स्ट्रिप खुलती है, ये ओपेक पार्ट है। ओपेक मतलब ये अंदर से बिल्कुल खाली है, आपको उसको कंप्लीटली भर देना है। या फिर आप जो स्पंज रहता है, स्पंज या फिर आप जिसको फोम कहते हो, आप वो डाल सकते हो, बट उससे बेहतर ये वाला है। स्पंज से कुछ समय बाद फिर से जैसे वो स्पंज ये हो जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है, फिर से आपका नॉइस चालू हो जाएगा। मैं रिकमेंड करूंगा आप ये टेप यूज़ करो। टेप को आपको कंप्लीटली ऊपर की तरफ से प्लेस कर देना है। ठीक है, जहाँ जहाँ पे जॉइंट से अंदर की तरफ से, वहाँ से आपको प्लेस कर देना है, और जो ये बीच का पार्ट है इसको कंप्लीटली आपको भर देना है। ठीक है, सब तरफ से आपका जो भी टेक्नीशियन है इसको खोलेगा, ट्विन साइड टेप डालेगा, इसको कंप्लीटली अंदर से पैक कर देगा, बिल्कुल भी जगह नहीं छोड़नी है, और उसको फिर से एज इट इज़ प्लेस कर देगा। सिमिलरली यहाँ पे भी कर सकते हैं, टेक्नीशियन ये प्रॉपरली कर देंगे, आप उनको बताओगे तो। यहाँ से भी डाल सकते हैं, जहाँ जहाँ पे ग्लॉस ब्लैक वाला प्लास्टिक है उसको ओपेक नहीं छोड़ना है, उसको कंप्लीटली आपको भर देना है, उसकी थिकनेस आपको बढ़ानी है। इन शॉर्ट, यहाँ पे आपका रैटलिंग कंप्लीटली रिजॉल्व हो जाएगा। और ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये जो हिलते रहता है, ये भी खोल के उसको अंदर से 2 साइड टेप से आपको पैक कर देना है, जैसे कि आप नीचे से कोई सपोर्ट बना रहे हो। ये आपने 2 चीज़ें कर दी तो आपको जो रैटलिंग नॉइज़ है वो 100% गायब हो जाएगा। यहाँ पे प्लास्टिक क्वालिटी का कोई इशू नहीं है, यहाँ पे प्लास्टिक ग्रेड का भी कोई इशू नहीं है, फिट एंड फिनिश का भी इशू नहीं है। प्रॉब्लम है सिर्फ ये मटेरियल का, या आप मटेरियल का कैरेक्टर चेंज कर दोगे, रैटलिंग गायब हो जाएगा। सिंपल सा प्रॉब्लम था ये, क्योंकि इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, इससे चरमराहट आती है। इसको आप फ्लेक्सिबल से आप इसको एकदम इसका थिकनेस बढ़ा दोगे, अंदर से आप उसको पूरा भर दोगे, रैटलिंग आपका कंप्लीटली गायब हो जाएगा। इसको ट्राई करके प्लीज़ हमको कमेंट करके बताइएगा। और मैं आपको फिर से कहता हूँ कि ये काम घर पे खुद से मत करना, ऑथराइज सर्विस सेंटर पे आप इसको सजेस्ट कर सकते हो, वो आपको खुद ये काम करके दे देंगे। या फिर कोई बढ़िया सर्टिफाइड डिटेलिंग स्टूडियो है, वो भी आपको ये काम करके दे सकते हैं। लेकिन प्लीज़ अपना रिसर्च कर लेना ये काम किसके भी हाथों पे देने से पहले। ठीक है, इस वीडियो से आपको थोड़ी भी वैल्यू मिली होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना आपके उन दोस्तों के साथ जिन लोग को सेम प्रॉब्लम अपनी गाड़ियों में आ रही है। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखना। अगर आप ड्राइव कर रहे हो तो सीट बेल्ट पहने बिना बिल्कुल भी ड्राइव मत करना। अगर आप टू व्हीलर चला रहे हो तो हेलमेट पहने बिना बिल्कुल भी टू व्हीलर मत चलाना। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।